उफ ये बिल्ली। पप्पू के घर बिल्ली थी। तंग आकर वो उसे कहीं छोड़ आया। घर आया तो बिल्ली पहले से पहुंची हुई थी। पप्पू बिल्ली को दोबारा कहीं छोड़ आया। बिल्ली फिर आ गई। अब पप्पू गुस्से से बिल्ली को और दूर छोड़ने गया। वहां से बीवी को कॉल की और पूछा, बिल्ली घर पहुंची? बीवी बोली, हाँ पहुंच गई। पप्पू ने कहा, इस कमीनी से बोल मुझे आकर ले जाए, मैं रास्ता भूल गया हूँ।